अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन को दबाओ। बुखार खांसी जुकाम की दवाओं की बड़ी मांग। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इंडिया टीवी 360 में और मैं हूं आपके साथ अपर्णा शर्मा। कोरोना महामारी की बढ़ती तीव्रता से दवाओं की मांग तेजी से बढ़ने लगी, जिससे मेडिकल स्टोर पर आवश्यक दवाओं का टोटा होने लगा। इसमें बुखार संबंधित दवा डोलो तथा डॉक्सीसाइक्लिन की मांग अधिक बढ़ जाने से भंडारण में कमी होने लगी, जिससे जरूरतमंदों को दवा पाने के लिए कई मेडिकल स्टोरों के चक्कर काटने पड़ते हैं, जिससे उन्हें खांसी जैसी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। महामारी का प्रकोप बढ़ते ही लोगों में खलबली उत्पन्न हो गई। किसी भी तरह का सामना किया जाए, इसके प्रयास भी तेज हो गए। इसके साथ साथ अन्य बीमारियों को लेकर भी चिंताएं बढ़ने लगी, जिसने वायरल फ्लू के चलते लोग कोताही बरतना नहीं चाहते, जिसको लेकर दवाओं की व्यवस्था करने में जुट जाते हैं। इसी क्रम में वायरल फ्लू पर दवा की बिक्री में तेजी के साथ ऐसा हुआ, जिससे थोड़े से खांसी बुखार के लक्षण उत्पन्न होने पर दवा का इस्तेमाल करने में कोई हिचक नहीं महसूस की जा रही है, जिसके चलते बुखार खांसी जुकाम की दवा की मांग के साथ हो रही है। इससे सामान्य तौर पर बुखार में इस्तेमाल की जाने वाली दवा डोलो व डॉक्सीसाइक्लिन की बिक्री हुई, जिसके चलते मेडिकल स्टोर पर दवाओं का टोटा होने लगा, जिसके चलते जरूरतमंदों का कई जगह चक्कर काटने पड़ते हैं, तब जाकर उन्हें दवा मिलती है। जालान ब्यूरो से पुष्पेंद्र सिंह की रिपोर्ट। तो इस सीजन में जो बस कोरोना के सर्दी जुकाम खांसी बुखार चल रहा है, इसमें आइवरमेक्टिन चल रही है दवा, डोलो 650 चल रही है, डॉक्सीसाइक्लिन चल रही है, खांसी का सिरप चल रहा है, नेबुलाइजर चल रहा है, इनहेलर वगैरह चल रहा है, जो सांस में लेने में दिक्कत हो रही है लोगों को। और डोलो 650 का चल रहा है, तो यही दवा चल रही है। इसमें ज़्यादातर इसी की ज़्यादा अधिक मांग हो रही है। आज जो वायरल चल रहा है, ये वायरल तो पूरे भारत में है और इस चक्कर में जहाँ भी देखो वहाँ सभी दवाइयों की ज़्यादातर डिमांड बढ़ी है। जैसे नॉर्मल कालपोल आती थी पहले, आज कालपोल ये है कि कालपोल कोई भी पैरासिटामोल होती थी कंपनी, उसकी कम से कम 10 से 15 गुनी डिमांड बढ़ गई है। और जो एंटीबायोटिक थी वो उनकी भी डिमांड बढ़ी है, जैसे डॉक्सीसाइक्लिन चल रही है, डॉक्सीसाइक्लिन के साथ साथ फेविक्विक भी चला रहे कुछ डॉक्टर, और बड़े लेवल पे इंजेक्टेबल तो बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ी है, जिनका जनरली कोई ज़्यादा उपयोग नहीं होता था, आज उनकी बहुत ज़्यादा खपत है और लोग परेशान हो रहे हैं। ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब लोगों ने स्टॉक भी कर लिया होगा शायद, और परेशानी भी हो रही है माल आने में। अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो।